बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं आज बनाने जा रही हूँ विंग्स, चिकन विंग्स बगैर ओवन के। तो मैं मसाले मिक्स कर लेती हूँ, फिर मैं बताती हूँ। ये है मेरे पास चिकन विंग्स, और ये जो मसाले वगैरह जिसकी मुझे ज़रूरत है वो सारे मैंने रख लिए। दही भी डालूँगी, यागर्ट, और वो मसाले मैं सारे इसके अंदर डाल दूँगी और इसको मैं मिक्स कर लूँगी। ये अभी मैंने इसको रख दिया है धीमी आंच पे। तो अभी तकरीबन इसको बिल्कुल स्लो आंच पे रखेंगे ताकि ये नीचे से बर्न ना हो, जल ना जाए। तो तकरीबन 20-25 मिनट तक ये बन जाएगा बगैर ओवन के। ओवन है मेरे पास, लेकिन जस्ट बस वीडियो बनाने के लिए मैंने, कि जिनके पास ओवन नहीं है, सहूलत नहीं है, वो बगैर ओवन के कैसे इसको बना सकते हैं। इसके अंदर ऑयल भी मैंने डाल दिया था हस्बे ज़रूरत। अभी ये काफ़ी हद तक कुक हो चुका है, पक चुका है। मैं क्या करती हूँ इसमें, ये मैं साथ में ये मिर्च भी डाल देती हूँ। ये मुझे बहुत पसंद है, इसकी वजह से इसका टेस्ट और नाइस आ जाएगा। ये देखें नाज़रीन, अभी मैंने इसके अंदर एक लाइम भी डाल दी है ताकि मज़ीद ये इसका टेस्ट बहुत अच्छा हो जाए, और ये देखने में भी काफ़ी खूबसूरत लगता है। ये थोड़ी देर तक ये बस बनने वाला है। अभी ये बिल्कुल रेडी हो चुका है, बिल्कुल पक के तैयार हो चुका है। तो अभी मैं इसको डिश आउट करने वाली हूँ। ये अभी हमारा बिल्कुल रेडी हो गया खाने के लिए।